નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારે યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ આઠ વિષય છે હિન્દી તેમાં પેલા સેમેસ્ટરનો પાઠ ચોથો આ પાઠનું નામ છે ઉઠો ધરાકે અમર સપૂતો આ પાઠના સ્વાધ્યયન પોથીના પ્રશ્નો અને તેમના જવાબોનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડિયો લાઇક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન આઈકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા વિડીયોની નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે અને ડિસ્ક્રિપ્શનમાં વોટ્સઅપ ગ્રુપની લિંકો આપેલી છે તેમાંથી તમને જે તે વિષયના જે તે ધોરણના વિષયના તમને वीडियो लिंक मिली सकते तो चलो शुरू करिए। पार्ट चार उठो धरा के अमर सपूतो प्रश्न पहलो निम्नलिखित पंक्तियों पंक्तियों का भावार्थ स्पष्ट के छे अ पंक्ति आपने अपने भावर्थ जो इधर उद्यान में कलिया खिल रही है और प्रत्येक फूल मुस्कुरा रहे हैं। सारे देश में स्वतंत्रता के सूर्य का प्रकाश फैला हुआ है ऐसा लगता है जैसे भारत माता का शरीर आज सुनहरा हो रहा है। ત્યાર પછી બીજી પંક્તિ તેમનો ભાવાર્થ જોઈએ। કવિ દેશ કે બાલકો સે કહેતે હે કે હમારા દેશ सरस्वती કા પવિત્ર મંદિર હે। યહાં કી કલ્યાણકારી sare વિદ્યાહી વિદ્યાયી તમારી સંપત્તિ હે। तुम में से प्रत्येक बालक इस विद्या मंदिर का रक्षक और पुजारी है। प्रश्न बेनो अविभाग संक्षिप्त में उत्तर लिखे प्रश्न नई प्रातः नई बात है नई किरण है ज्योति नई का अर्थ स्पष्ट कीजिए आजादी की नई सुबह में नई चर्चाएं हो रही है नए विचारों की किरणें फैल रही है सब अपने जीवन में नए प्रकाश का अनुभव कर रहे हैं बीजो प्रश्न कवि नया राग कहाँ बनने के लिए कहते हैं क्यों कवि देशवासियों के जीवन में नया उत्साह के लिए कहते हैं क्योंकि नए उत्साह से नए प्राणों का संचार होगा मुरझाए हुए फूलों को नई मुस्कान मिलेगी और उन्हें फिर खिलने का मौका मिलेगा त्रिजो प्रश्न हमें रक्षक और पुजारी बनकर क्या करना है त्रीजो प्रश्नो जवाब आप प्रमाण लखो चौथो तो प्रश्न कवि नवयुग का आह्वान किस प्रकार करना चाहते हैं? कवि ज्ञान के सैकड़ों दीपक जलाकर नवयुग का आह्वान करना चाहते हैं? प्रश्न बेनो प्रश्नों के उत्तर लिखे पेलो प्रश्न कवि के अमर सपूतों से क्या चाहते हैं? तो प्रश्न नो जवाब आप प्रमाण लिखवा बीचो प्रश्न देश के निर्माण के लिए आप क्या क्या करना चाहेंगे देश के नव निर्माण का कार्य करना मैं अपना कर्तव्य समझता हूँ इसके लिए मैं अपने मोहल्ले में एक मित्र मंडल की स्थापना करूंगा इस मंडल के माध्यम से साक्षरता का प्रसार किया जाएगा निर्धन परिवारों के विद्यार्थियों को पाठ्य पुस्तक दी जाएंगी हम अपने मोहल्ले में एक वाचनालय खोलेंगे यहाँ बैठकर लोग अखबार पढ़ सकेंगे मंडल की तरफ से वृक्षारोपण किया जाएगा और समय समय पर आरोग्य शिविर लगाए जाएंगे त्रीजों प्रश्न इस कविता में कौन कौन सी बातें हैं जिन्हें तुम अपने जीवन में उतारना चाहोगे तो चलो जो उठो धरा के अमर सपूतों कविता की निम्नलिखित बातें में अपने जीवन में उतारना चाहूंगा मैं अपने देश से प्रेम करूंगा मैं केवल अपने लिए नहीं बल्कि देश के लिए जीऊंगा मैं सारे देशवासियों को अपना मानूंगा मैं मन, मैं खून मन खूब मन लगाकर पढ़ूंगा पढ़ पठ लिख कर अपने ज्ञान का उपयोग देश की सेवा में करूंगा मैं चाहूंगा कि मेरी योग्यता का लाभ देश को मिले मैं ऐसे काम करूंगा जिनसे देश का गौरव बढ़े मैं देश की रक्षा करने में भी मैं कभी पीछे नहीं हटूंगा प्रश्न नंबर त्रन

बाद बाद में पाओगे तुम ईश्वर की चतुराई को ત્યાર પછી બીજાના જવાબમાં છે ધ્યાન મગ્ન ત્રીજામાં આવશે જવાબમાં મંડળ પ્રશ્ન નંબર 4 કવિતા કો પટકન પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખिए પેલો પ્રશ્ન કવિને હમસે ધ્યાન લગાકર ક્યા દેખને કે લિયે કહા હે ક્યો જવાબ કવિને હમસે ધ્યાન લગાકર ઇસ જગ કિસ સુધરાઈ કો દેખને કે લિયે કહા હે क्योंकि ईश्वर की बनाई हर एक चीज में हमें चतुराई देखने को मिलती है प्रश्न कवि ने किसकी शोभा को अद्भुत कहा है क्यों जवाब कवि ने सूर्यचंद्र की शोभा को अद्भुत कहा है क्योंकि वह बारी बारी से दिन और रात में आते हैं त्रीजो प्रश्न दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए ईश्वर तो तेनो सामान्थी शब्द थे परमेश्वर भगवान फूल तो तेनो समान शब्द पुष्प कुसुम चौथो प्रश्न इस कविता में कौन कौन से तत्व समाविष्ट है जवाब सूर्य चंद्र तारे फूल पक्षी नदिया सरोवर झील पौरा वर्षा जैसे तत्व समाविष्ट है पांचवो प्रश्न इस कविता को योग्य शीर्षक दीजिए अद्भुत रचना ईश्वर की प्रश्न नंबर चार चित्र के आधार पर अपने शब्दों में कविता लिखिए ઉપયોગ હોવા હો કવિતા લખી છે જે તમારે આ પ્રમાણે લખવાની રહેશે તિતલી રાની તિતલી રાની कितनी પ્યારી कितनी સયાની આ પ્રમાણે કાવ્ય લખવાની રહેશે ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર પાંચ निम्नलिखित वाक्यों में से संज्ञा पहचान कर उसका जातिवाचक संज्ञा में परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए तो चलो जो, जो भाववाचक संज्ञा के रूप में वाक्य छे बच्चे प्रार्थना करते हैं प्रार्थना आ शब्द छे भाववाचक संज्ञा हवे अपने जातिवाचक संज्ञा में लखीए वाक्य तो प्रार्थना नो शुं थई जशे प्रार्थना बच्चों की प्रार्थनाएं बेकार नहीं जाती त्यार पछी बीजो नदी की चौड़ाई अधिक है जातिवाचक संज्ञा के रूप में भारत में नदियों की चौड़ाई या अधिक है क्या तुम यह जिम्मेदारी उठाओगे कोई भी यह जिम्मेदारियां उठाने के लिए तैयार नहीं है बीजू संतुष्ट व्यक्ति खुशी से भर उठा उसके जीवन में बहुत सारी खुशियां आई त्रीजु वाक्य मेरी दुआ आपके साथ है माँ की दुआएं कभी बेकार नहीं जाती चौथू विज्ञान ने दूरी कम की है हवाई जहाज ने कई देशों की दूरिया कम कर दी है पांचवो में प्रार्थना करता हूँ वाक्य बच्चों की प्रार्थनाएं काम कर गई प्रश्न नंबर छ नो अविभाग शब्द कोश का उपयोग करके नीचे दिए गए शब्दों के तुरंत बाद आने वाले शब्द लिखिए कमल कमला गुरु गुरुआई बालक बालकनी पुष्प पुष्पक विहंग सिपाही ज्ञान ज्ञानतः प्रारंभ प्रारंभन निर्माण निर्माणान्तर्गत धरती थरथराना सरस्वती सर्व प्रश्न 69 बहुविकल्प आपके मित्र में

આગળના પાઠમાં પાંચનું નું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ પાંચની ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો